How do men make women happy? I don't think they make women happy. I love men. It's just they don't know how to make women happy. At some point they are right. सी इंडिया में हम मेल्स की अपब्रिंगिंग ऐसे हुई होती है कि हम फीमेल्स के माइंड को समझ ही नहीं पाते हैं, और ऊपर से ये वेस्टर्न कल्चर जिसे अपनाकर हर लड़की धीरे धीरे इवॉल्व होती जा रही है। आखिर तुम ही सोचो, एक नॉर्मल से गांव देहात की लड़की जब किसी बड़े शहर में जाती है तो कैसे उसके चाल ढाल बदल जाते हैं। ये जितने भी डार्क फैंटेसी वाले शोज एग्जिस्ट करते हैं, लाइक यू, लूसीफर, द वैम्पायर डायरीज, और भी होंगे बट मुझे याद नहीं है। हाँ, याद आया, वो वाहियात के ड्रामा। इन्हें देखने वाले ज़्यादातर ऑडियंस फीमेल्स हैं। अब हमें क्या करना चाहिए? वेल, ज़्यादा कुछ नहीं, स्टॉप वॉचिंग स्पोर्ट्स एंड स्टार्ट रीडिंग सम डार्क एरोटिक रोमांस नॉवेल्स जो सिर्फ किसी फीमेल ऑथर के द्वारा लिखी गई हो। देखो, सजेस्ट भी कर देता बट लोग जज करने लगेंगे।